बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह सब पर अपना ख़ास करम करे, आमीन। आपका कीमती वक्त ज़ाया किए बग़ैर वीडियो का आगाज़ करती हूँ। मौसमी सरमा विंटर्स और उसके असरात साइड इफ़ेक्ट्स को मद्देनज़र रखते हुए टेस्टेड इफ़ेक्टिव होम रेमेडी, एक आज़मूदा घरेलू मौसर नुस्खा आपकी नज़र कर रही हूँ। ये आपको सर्दी की शिद्दत से, नज़ला खांसी से, कोल्ड एंड कफ, गला ख़राब, सोर थ्रोट, बुखार, फीवर से तो बचाएगा ही, जिस्म में दर्द, बॉडी एक में भी अफाका करेगा। अज्जा इंग्रेडिएंट्स नोट कर लें। शहद 10 खाने के चमचे, हनी 10 टेबल स्पून, बड़ी इलायची 1 अदद, ब्लैक कार्डेमम 1 बड़ी इलायची को गरम तवे पर अच्छी तरह भून लें, हल्की आग पर ऑन स्लो फ्लेम। खुशबू आने पर उतार लें, ख्याल रहे जले ना। इस भुनी हुई इलायची को बहुत अच्छी तरह पीस लें, छिलके समेत। ग्राइंड विथ स्किन। पिसी हुई बड़ी इलायची के सफ़ूफ पाउडर को शहद में मिलाकर रख लें, किसी भी एयरटाइट जार में। 1 टीस्पून, 1 चाय का चम्मच रात को सोते वक्त खा लें। ख्याल रहे इसके बाद न कुछ खाएं न पिएं। नो ईटिंग, नो ड्रिंकिंग। ख़त्म होने पर दोबारा बना लें। एक बात को जहन नशीन कर लीजिए कि बड़ी इलायची की मिक़दार को न बढ़ाएं। अगली खुशगवार मुलाकात तक अल्लाह बेली। अपना बहुत ख्याल।